अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे ये चैनल की पहली व्लॉगिंग वीडियो है। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी और चूँकि पहली वीडियो है, अगर इसमें कोई कमी पेशी हो तो हमें माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन अपनी राय ज़रूर आगाह कीजिएगा कि हमें इसमें मज़ीद कौन कौन सी बेहतरी करनी है। आज का हमारा सफ़र है रावलपिंडी की तरफ और हम पैदल चल रहे हैं अपने अटक स्टेशन की जानिब, ताकि थोड़ी वर्जिश भी हो जाए, वरना बाइक पे सफ़र कर करके आपको पता है इंसान सुस्त हो जाता है। लिहाजा हम पैदल रवाना हैं अपनी स्टेशन की तरफ। बिलाखिर हम पहुंच गए अपने अटक रेलवे स्टेशन, खूबसूरत रेलवे स्टेशन पे। और ये आप देख सकते हैं बड़े बड़े दरख्त भी यहाँ लगे हुए हैं, जिनके दो फ़वाइद हैं। एक तो ये स्टेशन की खूबसूरती में भी इजाफ़ा करते हैं और दूसरा ये है कि ठंडी छाँव भी मुहैया करते हैं मुसाफिर हज़रात को। तो आप सब जो देखने वाले हैं, आप भी ज़रूर बताइएगा कि आपका ताल्लुक़ किस शहर से है। पहुंचने के बाद जब हमने टिकट घर पर इतनी लंबी लाइन देखी तो एक बार परेशान हो गए, लेकिन खुशकिस्मती से लाइन में एक अपने ही दोस्त मिल गए जिनको हमने पैसे दिए और उन्होंने हमारे लिए टिकट ख़रीद ली। बिल आखिर पर इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई और हमारी ट्रेन जाफ़र डाउन एक्सप्रेस जो है वो अटक रेलवे स्टेशन पर पहुंच चुकी है, जिसमें हम अपनी मंजिल यानी रावलपिंडी की जानिब अभी सफ़र का आगाज़ करेंगे। चलते हैं, देखते हैं हमें सीट मिलती है या नहीं। और हमारा दिल ये था कि केबिन खाली हो ताकि दोनों दोस्त बैठ के गपशप करें, और बिलखार फिर हमें अपनी सीटें मिल गई मुकम्मल खाली। और फिर स्टेशन मास्टर की तरफ से सिग्नल मिलने के बाद इंजन ने अपने दोनों हॉर्न बजाए। और ये आप सब मुझे बताएंगे कि आखिर ट्रेन ड्राइवर रवाना होने से पहले दो बार हॉर्न क्यों बजाते हैं, एक बार पहले फिर दोबारा, और सिग्नल डाउन होने के बाद फिर बिल आखिर हम जो है वो अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गए। और आप सब ने हमें ये भी बताना है कमेंट सेक्शन में कि आपको ट्रेन का सफ़र ज़्यादा अच्छा लगता है या फिर आप बाय रोड सफ़र करना पसंद करते हैं। ने चलते चलते अचानक ब्रेक लगाई और सारे मुसाफिर जो है वो ट्रेन से नीचे आ गए होंगे। उम्मीद है आप सब भी सोच रहे होंगे कि आखिर क्यों ऐसा हुआ कि एक वीरानी जगह पर ट्रेन ने अचानक ब्रेक लगाई और सारे नीचे उतर गए। तो हम आपको बताते हैं, ये है वो वजह जिसकी वजह से हमारी ट्रेन रुकी हुई थी। ट्रेन के पीछे जो पहला डब्बा था वो पटरी से उतर चुका था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खुशकिस्मत ये थी कि किसी किस्म का कोई जानी मानी नुकसान वगैरह नहीं हुआ। सिर्फ जो पहला डब्बा था उसके टायर जिस तरह आप देख सकते हैं कि दोनों पटरी से नीचे उतर चुके थे, और इसी वजह से जो है वो ट्रेन को रोक दिया गया था। जी जी। ट्रेन के अमले ने फिर मुसाफिरों को बताया कि जो पिंडी के करीब से हैं वो लोकल चले जाएं, क्योंकि जैसे आप देख सकते हैं कि जीटी रोड जो है वो बिल्कुल करीब है पटड़ी से जहां एक्सीडेंट हुआ है। तो उन्होंने कहा कि चूंकि इस पे टाइम ज़्यादा लगेगा, लिहाजा पिंडी जाने वाले मुसाफिर चले जाएं। तो इसके बाद फिर हमने भी यही फ़ैसला किया कि हम भी जो है वो बाय रोड निकल जाते हैं, चूँकि हमने टेस्ट के लिए पहुँचना था। और आप देख सकते हैं कि बाकी मुसाफिर भी जो है वो जीटी रोड की तरफ जा रहे हैं ताकि वो बाय रोड अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो सके। हमने चूँकि टेस्ट के लिए पहुंचना था और वक्त हमारे पास कम था, तो इसलिए हमने लोकल गाड़ी की बजाय इन ड्राइव को जो है वो सिलेक्ट किया और हमने कार मंगवाई, और उसके बाद हम जो है वो अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गए। गर्मी शदीद थी। ड्राइवर ने ऑफ़र की कि हम आपको एसी भी लगा देते हैं, लेकिन आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे। लेकिन हमने कहा कि गर्मी बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन एक्स्ट्रा चार्जेस फ़िलहाल हम नहीं देंगे, क्योंकि ऑलरेडी इन ड्राइव करवाने की वजह से ही हमें जो है वो हमारा सफ़र महंगा पड़ चुका था। लिहाजा फिर हम इसी हालत में सफ़र पर रवाना हुए। पर पहुँच कर टेस्ट देकर हम वापस भी रवाना हो चुके हैं। और आप सोच रहे होंगे कि हमने ना टेस्ट पर पहुँचने की जगह दिखाई और ना टेस्ट वाली जगह दिखाई, ना उसके बारे में बताया। तो गुजारिश ये कि चूँकि वो एक सरकारी इदारा था, वहाँ इजाज़त नहीं थी वीडियो बनाने की, लिहाजा हम उसकी वीडियो नहीं बना सके। और हम जब वहाँ से रवाना हुए तो हमें पता लगा कि जो हमारी ट्रेन है वो बिल्कुल स्टेशन पर पहुंचने वाली है। और हमने इन ड्राइव वाले भाई से गुजारिश की कि वो जितना जल्दी हो सके हमें जल्द से जल्द पहुंचा दें। तो उन्होंने भी काफ़ी तेज़ मोटरसाइकिल चलाया, ख़तरनाक था लेकिन मजबूरी थी। और हम रवां दवां थे और हम यही सोच रहे थे कि आया हमारे पहुंचने से पहले ट्रेन रवाना हो जाएगी या फिर हम जो है वो स्टेशन पहुँच जाएँगे, और अगर पहुँच जाएँगे तो क्या ट्रेन पर चढ़ने में कामयाब हो जाएँगे या फिर निकल जाएँगे। अब ये तो हम आपको आगे दिखाते हैं कि फिर आगे हमारे साथ क्या हुआ। स्टेशन पहुंचते ही हम भाग भाग जो है वो अपने प्लेटफॉर्म की तरफ रवाना थे, और हमें इत्तला यही मिली कि ट्रेन अभी तक प्लेटफॉर्म पर खड़ी हुई है लेकिन रवाना होने वाली है। जब हम प्लेटफॉर्म पर पहुंचे तो हमारे सामने वही जाफ़र एक्सप्रेस थी जिस पे हम आ रहे थे, और वो पटरी से उतर चुकी थी। यानी 4 घंटे बाद जो जाफ़र एक्सप्रेस है वो पिंडी स्टेशन पर पहुँची थी, और हमें पता लगा हमारी जो ट्रेन है
वो जो है वो दूसरे प्लेटफार्म पर है जिसको हमें पुल क्रॉस करके जाना पड़ेगा। लिहाजा हमने भागम भाग जो है वो अपना पुल क्रॉस करना शुरू किया और इसी दुआ में हम क्रॉस करते रहे कि या अल्लाह कि अब हम ट्रेन पर पहुंच जाएं, ट्रेन हमसे पहले निकलना चाहिए। सामने आप देख सकते हैं अप आवाम एक्सप्रेस खड़ी हुई है जिसमें जो है हमने अपनी मंजिल की जानिब अभी सफ़र शुरू करना है। और हमारी खुशकिस्मत ये थी कि हमें ये ट्रेन मिल गई, क्योंकि इसके बाद जो आने वाली ट्रेन थी वो काफ़ी लेट थी और आपको पता है गर्मी में इंतज़ार काफ़ी मुश्किल होता है। बिलाखिर हम फिर अपनी ट्रेन पर बैठकर रवाना हो चुके हैं अपनी मंजिल यानी अटक की जानिब। ये हमारे इस वीलॉग का इस सफ़र की पहली वीडियो थी। उम्मीद है इसमें आपको पसंद आई होगी, लेकिन काफ़ी गलतियों की गुंजाइश इसमें हो सकती है चूँकि हमारा ये पहला वीलॉग था, इतना ज़्यादा तजर्बा भी नहीं था हमें। तो आप सबसे गुजारिश है कि एक तो वीडियो को आपने यकीनन मुकम्मल देखा है, इसको लाइक भी कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और दूसरी आपसे गुजारिश है कि आप इसमें हमारी बेहतरी के हवाले से जो भी चीज़ देखना चाहें, कि आप कहें कि यार इसमें आपको फ़लाँ मकाम पर बेहतरी करनी चाहिए, वॉइस में आपको ये बेहतरी करनी चाहिए, वीडियो में बेहतरी करनी चाहिए, तो आप बिला झिझक जो है वो हमारी वीडियो पे कमेंट करें। हम इंशाल्लाह आपके कमेंट देखेंगे भी और कोशिश करेंगे कि उस पर हम अमल करें और जो अपनी गलतियाँ कोताहियाँ हैं वो दूर करें और इंशाल्लाह आइंदा अच्छी से अच्छी वीडियो जो है वो हम सब आपको दिखा सकें। तो फ़िलहाल हमारा सफ़र अभी रावलपिंडी की से अटक की जानिब रवाना है। और गर्मी की शिद्दत की वजह से हमने चूँकि एसी में सफ़र किया और एसी में चूँकि फैमिलीज़ थी, लिहाजा हम उनकी वीडियोज़ नहीं बना सके, जो कि मुनासिब नहीं है। और सफ़र इख्तिताम को पहुंचा, हम जो है वो अपने शहर अटक जो है अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से पहुंच चुके हैं। उम्मीद है आप सबको हमारा पहला वीलॉग पसंद आया होगा। आप सबसे गुजारिश है लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं आपको अगली वीडियो के साथ, तब तक दुआ में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।